अक्सर जब आप सुनते के बंदा दुनिया से चला गया एज ए मुसलम यह ईमान का तकाजा है। हम जो कुछ होता है फीसबीला माफ कर देते हैं अब लोग कहते चलो जी खुदा की रजा के लिए माफ किया लेकिन कभी दुनिया के अंदर बैठे हुए वो मजलूम जब उस जुल्म को याद करता है तो उधर अजाब वाले फरिश्ते उसकी केजालम की कबर के अंदर आन पहुंचते हैं और उसे अजाब देना शुरू कर देते इसलिए हकूक उल्लाह तो वो उसके यहाँ जाएगा वो देखेगा फिर हमारे यहाँ एक जनाजे पे हजरत ऐलान किया जाता है कि मरने वाले के जिम्मे जो कर्जा है एक तो कर्जा होता ना जो आपने नकदी लिया जैसे ये हमारे भाई दुनिया से चले गए इनकी सब्जी की दुकान थी अब इनके भाई कह रहे थे इनके जाहिर लेन देन के मामला मंडी वालों के साथ भी होंगे बाकी लोगों के साथ भी होंगे बहुत सारे मामलात होंगे वक्ति तौर पर आप ऐसे करें वक्त अगर कहीं यहाँ पे उनके जितने लैंड देने वाले मौजूद हैं वक्ती तौर पर आप फीस भी ला उसे माफ कर दें जनाजे के बाद इनके भाई मौजूद हैं औलाद मौजूद है आप उनके साथ बैठे हिसाब किताब लें और आपको तलब करना था तलब भी कर सकते हैं देना था दे भी सकते हैं लेकिन ये कर्जा तो औलाद चुका देगी आपका माली कर्जा औलाद चुका देगी लेकिन जिस मजलूम पे आप जुल्म करके चले गए गौर करें वो कर्जा कौन चुकाएगा आप किसी की इबत करके चले गए वो कर्जा कौन चुकाएगा आप किसी का हक मार के चले गए वो कर्जा कौन चुकाएगा आपने किसी का दिल दुखाया वो कर... हमें क्या पता दिन के अंदर हम सैकड़ों काम ऐसे करते हैं कि जिनकी वजह से कई लोगों के दिल दुखते हैं कई लोगों के दिलों को तकलीफ होती है वो कर्जा कौन चुकाएगा वो कर्जा कौन माफ फरमाएगा वो कर्जा किससे माफ करवाया जाएगा किसी को पता चलेगा तो को माफ करवाएगा ना भाई इसलिए ये बात याद रखिए ये बर्जक के मामला अल्लाह पाक करम फरमाए मेरे करीम ने फरमाया पना मांगो इससे पना मांगो बड़े अजीब मामला होते हैं मेरे करीम ये आम कब्र होती है चाहे कोई बड़ा लेन ला था कोई पीर था कोई फकीर था कोई शाह था कोई गदा था कोई आला जिंदगी गुजारने वाला था आपने देखा होगा जब दुनिया से जाता तो काना नापा जाता यही बात है भाई कभी ऐसा हुआ कि पांच कनाल में रहने वाला उसकी कबर भी पांच कनाल के अंदर खो दी जाए और एक क्वार्टर के अंदर रहने वाला उसकी कबर भी छोटी खो दी जाए नहीं वो कोई बड़ा था या छोटा था काना नापा जाता है चार उंगली सर वाली साइड से चार पैर वाली साइड से अढ़ाई फुट उसकी गहराई होती है वो एक गड़ा खोद के वो पीर साहब थे तब या कोई मां के खाने वाला था तब कोई लग्जरी जिंदगी गुजारने वाला था तब या झोपड़ी में रहने वाला था तब उसके अंदर रख दिया जाता है अब अगली बात सुने मेरे करीम ने फरमाया वो जो अढ़ाई फुट का गड़ा है गौर कीजिएगा तवज्जो चाहूंगा आपकी मैं बात को क्लोज करने लगा वो जो अढ़ाई फुट का गड़ा है मेरे करीम ने फरमाया या तो उसे सत्तर सत्तर गज मशरक और मगरब की तरफ खोल दिया जाता है और जन्नत की खिड़कियां खोल दी जाती है या फिर उसे इतना क्लोज कर दिया जाता है कि मुर्दे की पसरिया ऐसे क्रास हो जाती हैं और जहन्नम की आग जहन्नम के दरवाजे खोल दिए जाते हैं